1 मार्च को झारखंड के दुमका में अपने पति के साथ बाइक ट्रिप पर आई स्पेनिश टूरिस्ट फर्नांडा की 7 लोगों ने इज्जत लूटी। ये जोड़ा कुर्माहाट के पास एक कैंप में सो रहा था। तभी कुछ लोग उनके कैंप में घुस आए और उन्हें पीटना शुरू कर दिया और उन्होंने फर्नांडा के पति को भी पीटा और फिर फर्नांडा की इज्जत लूटी। जिस वक्त ये घटना घटी उस वक्त ये जोड़ा भारत से नेपाल की ओर ट्रैवल कर रहा था और कुर्माहाट के एक दूर दराज के इलाके में रात के लिए रुका था। रात 11 बजे के आसपास पुलिस ने उन्हें ढूंढा, जिसके बाद वे उन्हें अस्पताल ले गए। दोनों ने अपने जॉइंट इंस्टाग्राम अकाउंट पर इस बारे में बताते हुए एक वीडियो शेयर किया। लोग दोषियों के खिलाफ जल्द से जल्द सख्त कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। अब तक 3 दोषी गिरफ्तार किए जा चुका है।